पहुंच रहे हैं। पहले स्थान पर है जेवियर्स के रणधीर थापर, दूसरे पर लॉरेंस के नेविल, तीसरे पर एंड्रूज के अभय माथुर और 8वें स्थान पर आई डोंट बिलीव दिस, और 11वें स्थान पर है मॉडल के संजय लाल शर्मा। पहली पोजीशन में है जेवियर, दूसरे में लॉरेंस, तीसरे में एंड्रूज, और अब आ गए हैं ये मॉडल के संजय लाल शर्मा। और ये पहले लाभ में आ रहे हैं मॉडल के संजय लाल शर्मा। जेवियर के सुरेश कुमार को ओवरटेक करते हुए संजय 10वीं पोजीशन पे और शेखर तेजी आगे बढ़ते हुए 5वीं पोजीशन पे। शेखर मल्होत्रा चल पड़े हैं दूसरे लैप के लिए। संजय लाल अब आ रहे हैं 7वीं पोजीशन पे। 7वीं और 8वीं नंबर के साइकिलिस्ट पूरी तरह से गिर पड़े हैं। शेखर मल्होत्रा पहले पोजीशन पे, संजय लाल शर्मा दूसरी पोजीशन पे। शेखर के नसीब और नसीब, और ये तीसरे लाभ की समाप्ति। बोला शेखर, बोला। और ये 5वां और आखिरी लैप। संजू चैंपियनशिप 200 मीटर की दूरी पर सिकंदर